छत्तीसगढ़ के सभी जिलों के कोरोना हॉस्पिटल की जानकारी ऑनलाइन किया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कौन से हॉस्पिटल में कितने ऑक्सीजन बेड है, वेंटिलेटर है, आईसीयू बेड है या नॉर्मल बेड है। इससे आप बहुत ही आसानी से 1 मिनट में आप अपने मोबाइल के माध्यम से चेक कर सकते हैं। तो ये आपके लिए बहुत उपयोगी हो सकता है, क्योंकि आप लोग देख रहे होंगे अभी कोरोना महामारी के चलते बहुत सारे लोगों को इधर उधर भटकना पड़ रहा है और सही समय में इलाज नहीं मिलने के कारण लोग दम तोड़ रहे हैं। तो इसलिए बहुत ज़रूरी कि हमको पहले से पता होना चाहिए कि ये कौन सा हॉस्पिटल में ऑक्सीजन बेड है, वेंटिलेटर है या आईसीयू है। उसी हिसाब से हम कोई भी कोरोना मरीज को उस हॉस्पिटल में लेके जाएं। इससे हमारा समय भी बचेगा और लोगों का जान बचेगा। तो इसलिए सही जानकारी होना पहले से बहुत सारे हमारे लोगों का जान बचा सकता है। तो मेरा एक छोटा सा प्रयास है जिसके माध्यम से मैं आपको बता रहा हूँ, और इसके लिए गवर्नमेंट ऑफ छत्तीसगढ़ ने भी बहुत अच्छा पहल किया है कि भाई हमको पहले से पता चल जाएगा कि कहाँ पर कितने हॉस्पिटल में कितना बेड अवेलेबल है, तो हम उसी हिसाब से प्लानिंग करके कोई भी मरीज़ को वहाँ पर ले जा सकते हैं। तो चलिए बिना समय गंवाए मैं आपको बताता हूँ किस प्रकार से आप अपना मोबाइल में इसको चेक करोगे। वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक और शेयर कीजिए, क्योंकि जितने ज़्यादा शेयर करेंगे उतने ज़्यादा लोग पहुँचेगा, तो उतने ज़्यादा लोगों के लिए उपयोगी हो सकता है। ओपन कर लीजिए, गूगल क्रोम जैसे ओपन करेंगे। देखिए मैंने पहले से ओपन किया हुआ है। आपको टाइप करना है gothealth.cg.gov.in। मैं यहाँ पर टाइप कर दूँगा, उसको देख सकते हैं। छत्तीसगढ़ हेल्थ डिपार्टमेंट का ऑफिशियल वेबसाइट है। जैसे ओपन करेंगे देख सकते हैं मैं मोबाइल से ओपन किया हूँ, इस प्रकार से आपको दिखाई देगा। यहाँ पर मेनू, मोबाइल नंबर, पासवर्ड, जो डॉक्टर या हॉस्पिटल है उनके लिए आईडी बनाया गया, वो लोग लॉगिन करना है। वहाँ पर आप कुछ नहीं करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं राज्य स्तरीय मुफ्त टीकाकरण का भी जो लिंक अभी दिया गया है, लेकिन अभी इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया गया है। इसके नीचे में आप देख सकते हैं अस्पतालों में बिस्तर की उपलब्धता, यहाँ पर देख सकते हैं। मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है। इसके नीचे में ऑल डिस्ट्रिक्ट लिखा हुआ है, तो यहाँ से हमको डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करना है कि कौन सा ज़िला का हम हॉस्पिटल की जानकारी देखना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए मैं अभी रायपुर के देखना चाहता हूँ, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सब देखिए सभी ज़िला का नाम आपको दिखाई देगा। बिलासपुर, दंतेवाड़ा, दमोह, दूर, गरियाबंद, जांजगीर चांपा, जसपुर, कोरबा, महासमुंद, नारायणपुर। देखिए यहाँ पर रायपुर है, तो मैं रायपुर में क्लिक करता हूँ ऐसे। उसके बाद सर्च में क्लिक करना है। जैसे सर्च में क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर ज़िला रायपुर के अस्पताल में उपलब्ध बिस्तर की जानकारी यहाँ पर देख सकते हैं। मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ। यहाँ देखिए यहाँ पर लिखा है नॉर्मल बेड हमारा 2013 टोटल रायपुर में है। यहाँ पर 382 में अभी फुल है और 1631 अभी खाली है नॉर्मल बेड। ऑक्सीजन बेड देखिए 3482 है, इसमें 1195 फुल है, 2287 अभी खाली है। एचडीयू बेड यहाँ पर देखिए टोटल कितने हैं, कितने में फुल है, कितना खाली है। तो इस प्रकार देखिए सभी प्रकार के बेड रायपुर में खाली है। ये तो हमारा ओवरऑल रायपुर का है, लेकिन आप जानना चाहते हैं कि कौन सा हॉस्पिटल में कितने बेड खाली हैं, तो यहाँ पर आपको नीचे में आपको लिंक दिख जाएगा। यहाँ से आपको देखिए सब डिटेल आपको हॉस्पिटल का यहाँ पर नाम आ रहा है। देखिए आप अस्पतालवार रायपुर के अस्पतालों में उपलब्ध बिस्तर की जानकारी देखिए, यहाँ पर सभी हॉस्पिटल की जानकारी यहाँ से आपको मिल जाएगी। जैसे मान लीजिए देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है साइंस कॉलेज अटारी हॉस्पिटल। यहाँ पर देखिए यहाँ पर इतना खाली है 344, नॉर्मल बेड है, ऑक्सीजन बेड 146, इतना हमारा बेड खाली वहाँ पर है। इंडोर स्टेडियम में देखिए नॉर्मल बेड 35 और ऑक्सीजन बेड 251, इतना हमारा खाली है। इसी प्रकार रायपुर के जितने भी हॉस्पिटल हैं और रायपुर ज़िला के, वहाँ सभी हॉस्पिटल की जानकारी है। यहाँ पर तो बहुत सारे हॉस्पिटल है, सबको पढ़ नहीं सकता, लेकिन आप देख के कि भाई जान सकते हैं कि आपका नज़दीक में कौन सा हॉस्पिटल है, वहाँ पर कौन सा कितना बेड खाली है, उसको बहुत आसानी से देख सकते हैं। तो इस प्रकार आपको कोई भी पेशेंट है कोरोना का, उसको एडमिट करना है, तो आप पहले से प्लानिंग कर सकते हैं कि भैया हमको कहाँ पर लेके जाना है, कहाँ पर ऑक्सीजन बेड मिलेगा, कहाँ पर वेंटिलेटर चाहिए। तो उसी से प्लानिंग करके अगर किसी को लेके जाते हैं तो शायद हम बहुत लोगों का जान बचा सकते हैं, और ये बहुत ज़्यादा उपयोगी भी होगा। इसलिए जानना ज़रूरी है, हर किसी को जानना ज़रूरी है कि भाई हमको किस प्रकार से चेक करना है। ऐसा नहीं कि हमको जान गए मतलब नहीं है। इसलिए आप कोशिश कीजिए अपने दोस्तों को भी बताने का, अपने फैमिली रिलेटिव को बताने का, न जाने कब किसको ज़रूरत पड़ जाए। इस प्रकार से आप चाहें दूसरा ज़िला का भी चेक कर सकते हैं रायपुर की जगह। जैसे मान लीजिए मैं अभी जांजगीर चांपा कर देता हूँ। यहाँ पर देखिए क्लिक करते हैं, सर्च में क्लिक करेंगे
तो यहाँ पर भी आपका डिटेल आ जाएगा। देखिए यहाँ पर आ गया जिला जांजगीर चांपा के अस्पतालों में उपलब्ध बिस्तर की जानकारी। देखिए यहाँ पर टोटल 862 दिखा रहा है, 185 फुल है, 677 खाली है। ऑक्सीजन बेड देखिए यहाँ पर 354 टोटल है, 233 फुल है, 121 अभी खाली है। लेकिन कौन सा हॉस्पिटल में खाली है इसको जानने के लिए आपको यहाँ पर जो हॉस्पिटल का लिस्ट है उसमें आपको चेक करना पड़ेगा कि कहाँ पर ऑक्सीजन बेड खाली है, कहाँ पर वेंटिलेटर खाली है, कहाँ पर नॉर्मल बेड है। तो ये यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखिए जैसे बिरला ब्रह्मंडी लिखा है वहाँ पर 100 नॉर्मल है, लेकिन ऑक्सीजन बेड वहाँ पर नहीं है। लेकिन महोदा बलौदा में देखिए यहाँ पर 10 ऑक्सीजन बेड खाली है। उसी प्रकार से जहाँ जहाँ पर ऑक्सीजन बेड लिखा हुआ है वहाँ से आप देख सकते हैं, वहीं पर आप अपना जो पेशेंट है उनको वहाँ पर लेके जाएंगे तो उस हिसाब से मरीज़ का जान बच सकता है। अगर आप जहाँ पर ऑक्सीजन बेड नहीं वहाँ पर मरीज़ को लेके जाते हैं तो मुसीबत होगी। इसलिए पहले से आप ऑनलाइन देख के बहुत अच्छा से प्लानिंग करके इसको देख सकते हैं। तो इस प्रकार छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने एक अच्छा सुविधा बनाया है कि आप छत्तीसगढ़ के सभी जिलों के बेड की जानकारी ऑनलाइन देख सकते हैं। उसी हिसाब से आप अपने पेशेंट को लेके जा सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के बीच में, अपने फैमिली के बीच ज़रूर शेयर कीजिए, न जाने किसको इसका ज़रूरत पड़ेगा। धन्यवाद।